नमस्कार, नेक्सिटी न्यूज में आपका स्वागत है। अब सर्दियां शुरू हो चुकी है। सर्दियों में इंसानों के साथ साथ से पशु पक्षी भी बीमार हो रहे हैं। बात करें लेक सिटी की तो अब सर्दी का कहर धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है और कुछ दिन पूर्व हुई बारिश के बाद अब शहर भी कोहरे की चपेट में आ गया है। हर एक व्यक्ति सर्दी से ठिठुर रहा है। इससे अब जानवर भी अछूते नहीं रहे हैं। इंसानों के साथ साथ अब पशु पक्षी भी ठंड से बीमार होकर पशु चिकित्सालय पहुंच रहे हैं। अक्सर घरों में पलने वाले पशु ज्यादा बीमार होते हैं, जिसका सबसे बड़ा कारण उनका नाजुक होना है। वहीं दूसरी तरफ सड़कों पर विचरण करने वाले जीव कम बीमार पड़ते हैं, क्योंकि उन्होंने हर मुश्किल में अपने आप को मौसम के अनुसार ढालना सीख लिया है। पशु चिकित्सालय उपनिदेशक डॉक्टर शरद अरोड़ा ने मीडिया बातचीत में बताया कि पशु पक्षी पालने वाले भाइयों से निवेदन है कि सर्दियों के सीजन देखते हुए खासतौर पर रख रखाव के लेकर सावधानियां रखें, उन्हें पूरा उड़ाएं, समय समय पर उनके शरीर को गर्म रखने वाली वस्तुओं खिलाएं जिससे वे कम बीमार हो। बड़े पशु सभी तरह के पशु आ रहे हैं। छोटे पशुओं में जैसे स्वान है, बकरी हैं, ये बहुत आ रही हैं। स्वान अभी जैसे मौसम बदल रहा है, इस सिलसिले में इनको सर्दी जुकाम और खांसी इस तरह के केसेस बहुत आ रहे हैं। बकरियों में भी इस तरह के केसेस बहुत आ रहे हैं, जिनमें अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन और खांसी वगैरह ये ज़्यादा हो रही है। तो सर्दियों के अंदर जैसे एकदम मौसम बदल रहा है, अभी 2-3 दिन से अपने को एकदम धुंध और ठंडी हवा चल रही है। जैसे ही मौसम बदलता है तो अपने को ये ध्यान रखना है कि पशुओं को भी अपन सर्दी से बचाव करें, उनको भी ऊपर ओढ़ा के रखें रात के समय, ताकि वो बीमार ना हो। बड़े पशुओं में भी इस तरह के बीमार आ रहे हैं, तो बड़े पशुओं में जैसे बाड़े के अंदर ही रखें, उनको रात भर खुला नहीं छोड़ें। हवा में रहेंगे तो उनको भी बीमारी की संभावना रहेगी। सर, खान पान को लेकर के क्या सावधानी बरतनी चाहिए पशुपालकों को? खान पान तो रूटीन में जो अभी चल रहा है इस मौसम में, ऐसा कुछ खान पान की लेकर तो जो अपने को जो सुबह या शाम जो खाना दे रहे हैं, अच्छा खाना दें उनको, खाने को प्रोटीन डाइट वगैरह अच्छा दें, माटा वगैरह गायों को अच्छा दें, उससे ठीक रहेगा। मुख्यतः क्या समस्या भी जानवरों को आती है सर्दियों को लेकर के? सर्दियों में वही मौसम बदलने के साथ जैसे तापमान में भी गिरावट आई है एकदम, तो सर्दी जुकाम को लेके ज़्यादा ही है। कुछ डॉग्स में उल्टी दस्त वगैरह ये इस तरह के इन्फेक्शन भी नोट करने में आए हैं, तो अपने को सर्दी से बचाव ही करना पड़ेगा।